यदि आप परेशान हैं लगातार खांसी आने से, यदि आपको खांसी आते हुए 8 से 10 दिन हो गए हैं, तो एक बार ये नुस्खा ज़रूर ट्राई करके देखिए, आपको गारंटेड लाभ मिलेगा। आधा चम्मच अदरक का रस और 1 चम्मच शहद, दोनों को अच्छे से मिक्स करें और उसको निकल जाएंगे। उसको चाट भी सकते हैं। आधे घंटे तक पानी नहीं पीना है, आपको गारंटेड लाभ मिलेगा।